प्रदेश के दमोह जिले में कोरोना को पराजित करने के लिए एक अहम कदम उठाया गया है, जिसके तहत जिले के प्राइवेट मेडिकल बता दें कि प्रैक्टिशनर शासन प्रशासन के दिशा निर्देशों का पालन करते हुए 25 अगस्त से लेकर 5 सितंबर तक सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार का इलाज नहीं करेंगे। ऐसे मरीजों को फीवर क्लिनिक तक भेजने की व्यवस्था की जा रही है। और हाल ही में मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर तुलसी ठाकुर के मार्गदर्शन में प्रशिक्षण नर्सिंग ट्रेनिंग सेंटर दमोह में एक बैठक आयोजित की गई थी, जिसमें डॉक्टर के आठिया, डॉक्टर रीता चटर्जी, डॉक्टर रघुनंदन भी शामिल हुए। वहीं दूसरी ओर उपस्थित चिकित्सकों ने संकल्प भी लिया कि सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार का इलाज नहीं करेंगे, बल्कि मरीजों को फीवर क्लिनिक भेजेंगे। और उनके निर्देशों पर कहा गया कि 10 दिनों तक ये आने वाले 10 दिनों तक सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार के मरीज न देखें और स्वयं न देखकर इनको रेफर करें जिला अस्पताल या फिर फीवर क्लिनिक रघुजगत अस्पताल, ताकि उनका समय से हम लोग उनको आइडेंटिफाई कर पाएं कि ये कोविड के पेशेंट तो नहीं।